So good afternoon, all of you. Today we are going to be do the discussion on the theories of failure. This is a new chapter, and theories of failure is important for designing of a material which gives the information regarding when a material can fail during the design process. So this is a help to we get proper designing and selection of the material. So theories of failures, these five theories of failure, what we are going to do the discussion. We have in these are, first one is the maximum principal stress theory. Maximum principal stress theory, Rankine theory. Maximum shear stress theory, Tresca theory. Second, third one is the maximum principal strain theory and Saint Venant theory. So the next, this Saint Venant, Rankine, Tresca, this is proposed by these scientists on after the name of this scientist. This is also named as by the name of the discoverer or innovator, okay, or proposer. So let us see the fourth one, the maximum strain energy theory, maximum shear strain energy distortion and distortion strain energy theory. Okay, so, and also this is last one is named by the von Mises theory. So we have, you have to be remember these theory by this name, like maximum principal stress theory, maximum shear stress theory, maximum principal strain theory, maximum shear strain theory, maximum strain energy theory. So, and also you have to remember by the name of his inventor, like Rankine, Tresca, Saint Venant, Hague, or that von Mises. So sometime the question come like that. So write the Rankine, Tresca, and distortion energy theory, and also present graphically to them. So is tarah se question it may come in the examination. So aapko dono tarah se isko yaad rakhna hai, by the proper name and by the name of its inventor or its proposer. So let us see, dear, we are studying here five theories of failure. There are five theories of failure, out of which the what is a failing factor. In two theories of failure, the stress is responsible for the failing of the failing of the material. In the middle one, there is a strain is responsible for that, and in the last two is the strain, and that energy is responsible, that strain energy or shear strain energy, that is the different thing. But you can say in short, we can say the energy that is that may the maximum strain energy or shear strain energy. Here the stress, the principal stress, normal stress, or shear stress and principal strain. This is you can say the failing factor. So you can see this is the statement of this maximum principal stress theory, or in short we can say Rankine theory. So when the maximum principal stress induced in a material under the complex loading condition exceed the maximum normal strength in the simple tensile test, the material fail. And this particular theory is good for the brittle material. So what this statement saying, actually the stress developed in the material due to the complex loading and due to the complex loading may the first principal stress and second principal stress induced in the material, and that induced principal stress value must less or equal to the yield point strength of that material, and which is obtained through the simple tensile test experiment. So this is the meaning you can understand about this theory. So let us assume that
So sigma y field point state and sigma 1 and sigma 2 the principal stresses, and both are the perpendicular to each other, we know that. So if it is a perpendicular to each other, so you can represent in this coordinate, in this diagram also you can see that. So what you can see, so we can write like this. You can see the sigma 1 is the less or equals sigma y p and sigma 2 less equal sigma y p. So you can write this. This is actually a statement of this this theory. And if you shift this here, isko idhar aur isko idhar karo, so now it's become sigma 1 upon sigma yp less equal plus minus 1 sigma y2 upon sigma yp less equal plus minus 1. ठीक है? So suppose this part, this is you can write as x, and this you can write this is as y. So why I am writing this, because we know that, that this sigma 1 sigma 2 are the perpendicular to each other. So you can write like this. So this is x axis, and this is going to write as a y axis, and respective value by this. So that maximum minimum value is the plus minus one, and here is the plus minus one. You put the plus minus one, and you just draw the this is square. It can be drawn with the help of this plus. This is the, here the minus one, here the plus one, here the minus one, or either plus one. So you can make, you can just match that points. So uske through aapko kya mil jayega, ye cheez. Theek hai? So ye hai, ye, this is the graphical representation of maximum principal stress theory, and this mathematically you can write this, and we using this, and you can draw this. This why the maximum value is one. One is here. It's written somewhere here. It seemed to be like it's written here. No, but it is here. In this point is one. This is also one. This is one. This one, and this is also minus one. Okay. So ye aise hai. Ye andar idhar likha hai. Isko idhar likha. So you might be understood. So this material ka wo ratio, dekh lo, this ratio iske andar aayega, is square ke andar, so material we can say the safe, that material is safe. Theek hai? So let erase all the things. So next go to the next theory. So maximum shear stress theory or Tresca theory, you can see same similarly we are going to be define or of this theory statement. So when the maximum shear stress is actual case means when the maximum load, complex load is applied and the principal stress is developed, exceed the maximum allowable shear stress in the simple tensile test in the case of material. So whenever this is happening, so kya hoga is tarah se, so value of the maximum shear stress under the actual case means complex loading when it's happen. So what the shear stress is developed in material, the value must be less or equal to the shear stress developed in simple tensile test. Okay, so maximum shear stress you can write sigma 1 minus sigma 2 by 2. As per the theory, sigma 1 minus sigma 2 by 2 less or equal sigma yp by 2. So 2 is cancelled, and you can also write this. You can see, you can also write this like this. Okay, aap dekh lo. इसे और आप इसको x अगर मान लोगे, सो इट बिकम x माइनस y लेस इक्वल वन.
सो ये इक्वेशन बन जाएगा. सो यू कैन सी व्हेन यू इन दिस कोऑर्डिनेट यू हैव टू पुट द बोथ वैल्यू ऑफ दिस एक्स एंड वाई नेगेटिव एंड द सम ऑफ दैट मस्ट बी इसका जो वन है वन आना चाहिए. तो इसको ऐसा भी लिख सकते हो आप, तो मैक्सिमम वैल्यू शुड बी इक्वल टू वन, तो इक्वल टू वन कर सकते हो. सो यू कैन राइट दिस. सो इस वाले में आपको दोनों को क्या रखना पड़ेगा, दोनों निगेटिव वैल्यू, यहाँ एक निगेटिव एक पॉजिटिव, एक निगेटिव एक पॉजिटिव, हियर बोथ पॉजिटिव. सो जब हम आप इसमें वैल्यू रखते जाओगे यहाँ की यहाँ की यहाँ की यहाँ की और यहाँ की यहाँ की यहाँ की करस्पॉन्डिंग इक्वल, सो यू विल गेट दिस सेफ, हियर ये वाला सेफ मिलेगा और इधर ये और इस साइड ये. सो दिस इज द ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस थ्योरी. ओके so third one is that you can see the third, what is the third theory, what the third theory saying. So let's try to understand this theory say in the same way. In this theory it is assumed the failure by yielding of material take place when the maximum principal strain in the material subjected to principal stresses, principal strain batches subjected to principal stress is equal to the strain at the yield point in the simple tension or compression test. So एक आपको जो value of principal strain it can obtain by with the help of principal stresses and that value should be less or the equal to the value of the strain is obtained through the simple tensile test. इन टेंशन और कंप्रेशन दोनों साइड से आप करोगे. सो दिस इज द सिंपल मीनिंग ऑफ दिस स्टेटमेंट यू कैन से. सो वी नो दैट द मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेन कैन बी रिप्रेजेंट बाय ई1 वन अपॉन ई सिग्मा 1 माइनस म्यू सिग्मा 2 माइनस म्यू सिग्मा 3 वेयर म्यू इज द पॉइजन्स रेशियो इज द यंग मॉडुलस. दिस इज अ सिंपल फॉर्मूला, वी ऑलरेडी डिस्कस दिस इन द प्रीवियस क्लास. ओके so let's see. So this is as per this theory we can say is less or equal to sigma yp upon e. okay fir wo jo what the relation we have obtained in the last slide usko isko equal kar diya. dekho zara isme ye aise ho gaya. now for the two dimension case if we are taking only two dimension so sigma 3 equal to 0 ho jayega kyunki hum third walon ko chhod denge, three dimension lenge tab sigma 3 aayega पर टू डायमेंशन में नहीं आएगा. सो लेट्स वी कैन राइट दिस दैट और इसको इधर कर सकते हैं. आर यू गेटिंग माय पॉइंट. सो दिस हियर इक्वेशन इज दिस एक्स एंड दिस इज वाई. तो ये इक्वेशन आपकी जो है यू कैन राइट लाइक दिस एक्स माइनस म्यू वाई इक्वल टू 1. तो ये एक स्ट्रेट लाइन इक्वेशन बन जाएगी. सो विद दिस होल पार्ट यू कैन सी दिस स्ट्रेट लाइन इक्वेशन. सो इन इसके द्वारा जो भी आप एक वैल्यू रखेंगे तो आपको ये भी देखो जरा लाइन लाइन मिलेगा उसमें. सो वी कैन अंडरस्टैंड इस तरह से इसको आप समझ सकते हो. ओके सो लेट इरेज ऑल दैट. अच्छा ये इसका ग्राफ जो सॉरी ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन यू कैन सी ये वाला देखो. सो ये कुछ ऐसा बनेगा. आप रिस्पेक्टिव सारी वैल्यू रखते जाओगे तो यू कैन मेक इट सीम लाइक दिस. ये कुछ ऐसा दिखेगा. सो ये वाला शेप किसके लिए है, मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेन के लिए. ये वाला देखो जरा डायमंड शेप लग रहा है, ये मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस के लिए. और ये वाला मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस के लिए. ये शेप याद रखो, इसको ड्रॉ कर दो. तो दिस इज अ ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, दिस इज अ थ्योरेटिकल एनालिसिस ऑफ दिस थ्योरी. ओके सो एंड अब फोर्थ वन. ठीक है सो द फोर्थ वन इज कॉल्ड मैक्सिमम स्ट्रेन एनर्जी थ्योरी एंड हेग थ्योरी आल्सो इट इज नोन एज. सो वॉट इट वुड बी. सो पहले आपको क्या करना है, स्ट्रेन एनर्जी आपको कॉम्प्लेक्स लोडिंग की कंडीशन में या मल्टीपल लोडिंग की कंडीशन में आपको ये स्ट्रेन एनर्जी का फॉर्मूला होता है एंड दिस स्ट्रेन एनर्जी. और नीचे जो लिखा है वन ये वाला हमने पहले पढ़ा है,
सिंपल लोडिंग, उसकी कंडीशन नॉर्मल, उसकी कंडीशन में होता है। तो अब इसमें ये वैल्यू जो यू है और यू डैश से हमेशा कम और इक्वल होनी चाहिए, तो मटेरियल आपका सही रहेगा, अदरवाइज फेल हो जाएगा। सो लेट सी दैट दिस थ्योरी इज बेस्ड ऑन द स्ट्रेन एनर्जी एब्जॉर्ब ड्यूरिंग द लोडिंग ऑफ द कंपोनेंट। एज पर दिस थ्योरी द फेल्योर और एल्डिंग ऑफ मटेरियल अकर्स when the strain energy per unit volume stored in the machine component exceed the strain energy stored in the volume at the yield point stress in the simple tensile test. So every time there is two component, one is the component which is obtaining from the principal stresses, another is that component which is can obtain from the simple test ke through jo component aata hai. तो उन दोनों को डिजाइन करने से पहले आपको ये क्या करना है कि जो आपको एक्सपेरिमेंटली मिल रहा है, जो सिंपल टेस्ट में मिल रहा है, दैट वैल्यू शुड बी गेटर, वो बेटर गेटर होनी चाहिए, नहीं तो आपका फेल्यूर कैन बी हैपन, आप देख सकते हो। तो सो स्ट्रेन एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम व्हेन द वी आर कंसीडरिंग द मल्टीपल लोडिंग, सो वी कैन राइट इज दिस इज अ फॉर्मूला यू हैव टू रिमेंबर, 1/2e सिग्मा 1 स्क्वायर प्लस सिग्मा 2 स्क्वायर प्लस सिग्मा 3 का स्क्वायर माइनस 2 म्यू सिग्मा 1 सिग्मा 2 सिग्मा 2 सिग्मा 3 प्लस सिग्मा 3 सिग्मा 1। सो 1/2e दिस इज अ फॉर्मूला 1/2e सिग्मा 1 का स्क्वायर सिग्मा 2 का स्क्वायर प्लस सिग्मा 3 का स्क्वायर माइनस 2 म्यू सिग्मा 1 सिग्मा 2 प्लस सिग्मा 2 सिग्मा 3 प्लस सिग्मा 3 सिग्मा 1 एंड दिस इज वन this one which is written in the bottom side, this is the strain energy obtained which can be obtained by the simple test ke through, kaise hum sigma yp nikal lenge simple test ke through upon 2e se divide kar denge, so we get the strain. So as per this theory 1/2e sigma 1 ka square plus सिग्मा 2 का स्क्वायर प्लस सिग्मा 3 का स्क्वायर माइनस 2 म्यू सिग्मा 1 सिग्मा 2 प्लस सिग्मा 2 सिग्मा 3 प्लस सिग्मा 3 सिग्मा 1 लेस इक्वल टू दिस, जो हमने ये वाला निकाला देखो उस लेस इक्वल टू दिस, इसको सॉल्व करते हैं, 2 कैंसिल हो गया बोथ साइड से, सिग्मा 1 का स्क्वायर प्लस सिग्मा 2 का स्क्वायर प्लस सिग्मा 3 का स्क्वायर माइनस 2 म्यू सिग्मा 1 सिग्मा 2 सिग्मा 2 सिग्मा 3 प्लस सिग्मा 3 सिग्मा 1 लेस इक्वल टू सिग्मा वाई पी का स्क्वायर। सो इफ वी आर कंसीडरिंग द टू डायमेंशन केस देन व्हाट हैपेंस, जितने भी सिग्मा 3 है वो जीरो हो जाएंगे। सो लेट्स सी, देखो ये वाले यहां दो कंपोनेंट, ये वाला जीरो हो गया, ये दिस कंपोनेंट विल बी जीरो एंड दिस पार्ट इज जीरो एंड दिस पार्ट आल्सो जीरो। अब देखो बचा क्या, ये बच गया, ये बच गया, ये बच गया, सो यू कैन राइट दिस एंड दिस डिवाइड बाय दिस। सो देखो जरा क्या कर रहे हैं अपन, इसको क्या कर रहे हैं, इसको हो गया सिग्मा 1 by p का होल स्क्वायर सिग्मा 2 by p का होल स्क्वायर 2 म्यू सिग्मा 1 सिग्मा 2 by p इसका स्क्वायर, ठीक है, वो देखो वहां पर मिस्टेक है। तो अब अगर इसको x ले लूं मैं, देखो जरा ऐसे ही समझने के लिए, और इसको लिख सकता हूं x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर प्लस 2 म्यू x y इक्वल टू 1। ये देखो ये चीज है, तो ये इक्वेशन ऑफ आपको एक इलिप्टिकल शेप का एलिमेंट मिल रहा है, आप देख सकते हो इस इक्वेशन को, यहाँ पर देखो ये इलिप्टिकल इक्वेशन जैसे ये दिख रहा है ना। सो इन अब देखो इस वैल्यू को आप रखोगे तो आपको ये इलिप्टिकल शेप का ये मिल जाएगा जो कि इस तरह से दिखेगा, है ना। तो ये ग्राफिकल, इसमें तो आपको एलिप्टिकल शेप मिल गया। ये कौन सी थ्योरी है, 4 मैक्सिमम स्ट्रेन एनर्जी थ्योरी, ठीक है। फिर इस लास्ट जो है इसमें मैक्सिमम शेयर स्ट्रेन एनर्जी थ्योरी। सो इन दिस पार्ट यू कैन सी द सेम थिंग्स वी आर गोइंग टू बी डिस्कस। So shear strain energy which is obtained can calculate it by the which is obtained by the principal stresses, that value should be less or equal to the strain energy at the yield point. So according to this theory, the failure by yielding occurs
when energy used in changing the shape of unit volume of a component. ठीक है, आप किसी भी कंपोनेंट का शेप चेंज करना है, सो वी रिक्वायर्ड सम एनर्जी और दिस इज पॉसिबल बाय द शेयरिंग ऑपरेशन इक्वल टू द डिस्टॉर्शन पर यूनिट वॉल्यूम एट द यील्ड स्ट्रेस ऑफ द स्पेसिमेन सब्जेक्ट टू सिंपल टेंशन और कंप्रेशन टेस्ट. एवरी टाइम यू हैव टू राइट दिस लाइन व्हिच इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम द सिंपल टेंशन टेस्ट और कंप्रेशन टेस्ट. इन अब देखिए स्ट्रेन एनर्जी का फॉर्मूला शेयर स्ट्रेन एनर्जी का फॉर्मूला 1/12 जी सिग्मा 1 माइनस सिग्मा 2 का होल स्क्वायर प्लस सिग्मा 2 माइनस सिग्मा 3 का होल स्क्वायर प्लस सिग्मा 3 माइनस सिग्मा 1 का होल स्क्वायर. स्ट्रेन एनर्जी एट द यील्ड पॉइंट YP का होल स्क्वायर अपॉन 6G. ठीक है, सो अब क्या करने वाले हैं, देखो जरा ये जो स्ट्रेन एनर्जी वाला मिला, अगर देखो अगर इसको शेयर स्ट्रेन एनर्जी है, ये शेयर स्ट्रेन एनर्जी, इसको अगर तुम स्ट्रेन एनर्जी यूएस ऐसा कर दो और इस वाले को आप रख दो यूएस डैश, सो इट वुड बी शेयर स्ट्रेन एनर्जी इज लेस इक्वल टू यूएस डैश. ये स्टेटमेंट है इसका. सो जस्ट पुट ऑल द ग्रोथ बोथ वैल्यू, इस वैल्यू को हम रखते हैं, देन हम देखते हैं क्या होने वाला है. सो लेट्स इरेज ऑल दैट. ठीक है, इन दोनों वैल्यू को रखते हैं. अब क्या होगा, देखो समझो जरा, अब क्या होने वाला है. अब ये जो है ना, ये देखो इन दोनों को इक्वेट करेंगे, ये 60 जी और यहाँ 6, ये 2 बचेगा, 1/2 बचेगा. फिर हम करेंगे 2D लोडिंग कंडीशन के लिए, 3D अब छोड़ देंगे, तो सिग्मा 3 कैंसिल आउट हो जाएगा. फिर हम उसको सिंपल कर देंगे. ये देखो, सो यहाँ ऐसे लिखा, ये कैंसिल होगा, 1/2 बचा, ये 1/2 इधर भेज दिया. ये इक्वेशन ऐसी भी, अब 2D केस के लिए सिग्मा 3 जीरो हो जाएगा, जहाँ जहाँ सिग्मा 3 उसको हम जीरो कर देंगे. जैसे हमने सिग्मा 3 जीरो किया, सो दिस इक्वेशन वी कैन राइट सिग्मा 1 का स्क्वायर -2 सिग्मा 1 सिग्मा 2 सिग्मा 2 का स्क्वायर. इसको जस्ट ओपन कर दिया और यहाँ पर सिग्मा 2 का स्क्वायर प्लस सिग्मा 1 सिग्मा 2 का स्क्वायर और यहाँ एक यहाँ से भी आ गया और यहाँ सिग्मा 1 का स्क्वायर लेस और इक्वल टू 2 सिग्मा बाई पी का स्क्वायर. सो वी कैन सी, वी कैन राइट दिस, इसको इधर भेजेंगे, this is become sigma 1 upon sigma yp ka whole square and sigma 1 sigma 2 sigma yp ka square and sigma 2 upon sigma yp ka whole square is equal to 1. So this is the formula. aap dekh sakte ho, ye bhi ek elliptical dikh raha hai, elliptical formula simply. so aap kya kare, yahan dekho, आप इधर x मान लो तो ये हो जाएगा, देखो जरा x स्क्वायर माइनस एक्स वाई प्लस वाई स्क्वायर इक्वल टू वन मान लो, मैक्सिमम वैल्यू कैन टेक द मैक्सिमम वैल्यू. सो एक्स स्क्वायर एक्स एक्स वाई, अब आप इस वैल्यू, इस इक्वेशन के थ्रू विद द डिफरेंट वैल्यू ऑफ ये, दिस रेशियो को रिप्रेजेंट करता है सिग्मा 1 एंड सिग्मा y के डिफरेंट रेशियो को, ये x से थ्रू और इधर y2 और 1 इसके रेशियो को y रिप्रेजेंट करता है, उसकी हेल्प से वी कैन गेट दिस इक्वेशन. एंड यहाँ पर नो यील्डिंग प्रिडिक्शन, यहाँ पर इस एरिया सेफ है मटेरियल, यहाँ अंदर और बाहर फेलियर बाय यील्डिंग होगा अगर कोई बाहर जाता है किसी मटेरियल इस ग्राफ से. सो दिस इज अ सिंपल सिग्निफिकेंस ऑफ दिस थ्योरी एंड वी कैन यूज दिस थ्योरी टू प्रिडिक्ट when material can fail. So ये देखो comparison of all जितने हैं, पांचों को compare कर दिया. देखो सबसे पहली वाली, ये इस रैंकाइन का स्क्वायर देख सकते हो आप, रैंकाइन की स्क्वायर वाला है. फिर है ना, फिर उसके बाद देखो ये वाला सेंट वेनेंट वाली तीसरी वाली है, एक का ये है और एक अंदर ये वाला दिख रहा है. देखो ये
इसकी और सबसे ये ट्रेस्का ये वाली लाइन है जो अंदर लाइन जो आपको वो डायमंड शेप टाइप का दिख रहा था वो अंदर ये वाला बॉन्ड मैसेज है, फिर उसके बाद ये फिर ये, तो ये है सर। अब इसमें क्या दिखाने की कोशिश कर रहा है, यू कैन सी दैट कुछ चीज जैसे यहाँ पर ये ग्रीन वाला देखो कास्ट आयरन है, तो कास्ट आयरन जो मटेरियल है देखो सारी लगभग सारी थ्योरीज को सेटिस्फाई कर रहा है। आप किसी भी थ्योरी से इसको करोगे तो यू विल गेट द प्रॉपर यू नो सेफ फॉर दैट, ठीक है। ऐसे अलग अलग मटेरियल को जैसे आप एल्यूमिनियम ले लिया उसका यहाँ वैल्यू आ रही है जितने भी पिंक वैल्यू दिख रही और ब्लू स्टील के लिए है अलग अलग। सो कंपेरेटिव स्टडी यू कैन डू बाय कंपेयरिंग ऑल दिस थ्योरी इन द सिंगल प्लॉट। ठीक है, सो इसको हम थोड़ा सा ओके, सो लेट सी द फेल्योर क्राइटेरिया, फेल्योर क्राइटेरिया फॉर डिफरेंट टाइप ऑफ मटेरियल। तो ब्रिटल मटेरियल के लिए यू कैन यूज ऑल कोई भी इन तीनों में से यू कैन यूज दिस मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस, मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेन एंड देखो ये जो कौन सी मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस, मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेन एंड मैक्सिमम स्ट्रेन एनर्जी। और डक्टाइल के लिए आप यू कैन यूज द मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस एंड मैक्सिमम डिस्टॉर्शन एनर्जी या मैक्सिमम मैक्सिमम शेयर स्ट्रेन एनर्जी थ्योरी। सो डक्टाइल के लिए जो लास्ट थ्योरी थी आपकी और सेकंड जो हमने सीक्वेंस लिखा था वो इट वुड बी बेटर, एंड फॉर दिस टू ब्रिटल मटेरियल के लिए ये ये थ्योरीज बेटर होगी। इसका बिल्कुल मतलब नहीं है कि जो ऊपर के तीन है इसको हम डक्टाइल के लिए यूज नहीं कर सकते, या वी कैन यूज फॉर इट गिव्स बेटर रिजल्ट फॉर दिस ब्रिटल मटेरियल्स, बट यू कैन यूज डक्टाइल फॉर डक्टाइल ऑल्सो। सो ये इसका सिग्निफिकेंस हो गया। सो दैट इज द थैंक यू ऑल अबाउट दिस एंड थैंक यू सो मच।